फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एसर मोटर्स। तो फ्रेंड्स, करने जा रहे हैं हम i20 का आज इंजन ओवरऑल। तो इसका पार्ट 1 भी हमने डाला था, इंजन खुलेगा। तो जिस किसी ने वो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ जाकर वो भी आप देख सकते हैं कि किस प्रॉब्लम से हमने जो है इसका इंजन खोला था। तो आज करेंगे इसके इंजन को कम्प्लीटिव फिटिंग और दिखाते हैं इंजन रिबिल्ड में जो है क्या क्या प्रोसेस होती है और किस तरीके से जो है इंजन कम्प्लीट हम करते हैं। हमारा सफाई का क्लीनिंग का प्रोसेस जो है कम्प्लीटली हो चुका है और हमने जो है सारा सामान एक जगह सफाई करके रख लिया है। और इसी तरीके से जब भी हम कुछ काम करते हैं तो सारा सामान एक जगह ही रखते हैं क्लीनिंग करके, ताकि हमें इंजन करते वक्त कुछ भी सामान या कोई भी काम करते वक्त इधर उधर ढूंढना ना रहे। तो क्लीनिंग आप देख सकते हैं फ्रेंड, कितनी अच्छी से जो है मज़े हुई है इसकी। सारा सामान हमने अच्छे से क्लीन कर लिया है। और इसी तरीके से जब भी कोई वर्क करते हैं तो अच्छे से जो है क्लीनिंग प्रोसेस करें, क्योंकि क्लीनिंग ही अंदर मेन पार्ट से होता है। क्योंकि अंदर अगर गंदगी जरा भी रह गई तो इंजन वो रिस्पॉन्स नहीं करेगा। सफाई पे मेन ध्यान रखें कभी भी, जब भी हम इंजन करें तो या गियर करें, कोई भी हम काम करें तो उस वक्त सफाई बहुत मायने रखती है। क्योंकि ज़रा भी धूल मिट्टी अंदर इंजन के बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, तभी वो इंजन लॉन्ग लाइफ आपका चलेगा फ्रेंड। तो करते हैं अब इंजन को फिटिंग, बताते हैं आपको कि किस तरीके से जो है इसका कम्प्लीटली वर्क होता है। स्टेप बाय स्टेप इसमें बताएंगे आपको। तो पिस्टन जो है हमने वो पुराने वाले लिए हैं, इसमें पिस्टन इसके सही थे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, ये इसका ऑयल का जेट है। और इस जगह जो ऑयल की लाइन आती है तो इस जगह जो हमें ऑयल का जेट इसमें लगाना होता है। कुछ इस तरीके से ये दिखता है। और इस तरीके से ये लग कर के इसमें 5 mm का, मतलब कि 5 नंबर एलिंकी का बोल्ट आता है, तो उसको हमें कस के लेना होता है। तो करते हैं इसको कंप्लीट तरीके से जो है हमने इसके। और ऑयल जेट को लगाने के बाद करते हैं हम इसके मेन बेरिंग को इसमें फिटिंग। तो ये इसका मेन बेरिंग है और इसमें जो ये कट दिया हुआ है, तो इसको जो है कट से कट मिलाकर हमें लगाना होता है। तो इस तरीके से कट में रख करके हल्का सा इसे ऊपर से पुश करेंगे तो ये अंदर की ओर बैठ जाएगा। देखते हैं दूसरा वाला जो मेन बेरिंग है वो हमने लिया है। और ये इसका कट से कट इसमें भी ऐसे इस तरीके से हमें बिठाना होता है। और हल्का सा प्रेस करेंगे तो ये ऊपर से इस तरीके से ये बैठ जाएगा फ्रेंड। और ये है इसका थ्रस्ट वाइसर समेत जो इसका कंप्लीट मेन बेरिंग आता है। तो इसमें जो है थ्रस्ट वाइसर अटैची आते हैं, तो इसको भी इस तरीके से रख कर और हमें प्रेस करना होता है, जिससे ये आसानी के साथ बैठ जाता है। तो करते हैं बाकी के दो और इसी तरीके से इसके फिटिंग मेन बेरिंग फिटिंग करने के बाद जो है इसमें हम अच्छे से लुब्रिकेट करेंगे ऑयल लगाकर। और इस तरीके से जो ऑयल लगाकर हमें सारे मेन बेरिंग को लेना होता है। और ये इसकी क्रैंक शाफ्ट है, आप देख सकते हैं, इसको भी हमें अच्छे से साफ करके लेना होती है। तो ये इसकी क्रैंक है और इस तरीके से इसको पकड़ के हमें यहाँ पर इसमें बिठाना होता है। और ये इसके इसमें जो कम्प्लीटली केस आता है फ्रेंड, तो केम कसने के लिए, तो इसका भी जो है हमने सारे बेरिंग बिठा लिए हैं। और इस तरीके से जो है इसको केस को हम रख देंगे इसके ऊपर क्रैंक के। आप देख सकते हैं इस तरीके से इसको रखकर फिटिंग करना है। दो तरीके के बोल्ट लगे होते हैं, एक होता है ये वाला और एक होता है लॉन्ग वाला। तो लॉन्ग वाला जो बोल्ट है हमारा ये जाएगा क्रैंक में, और जो छोटा वाला जो हमारा बोल्ट होता है वो जाएगा हमारा केस की ओर। बाहर की साइड लगेगा जो छोटा वाला है वो, और लॉन्ग वाला जो बोल्ट है हमारा लंबा वाला वो लगेगा क्रैंक के अंदर की साइड। तरीके से जो है सारे बोल्ट हमें लगा कर लेना होते हैं। और बारी बारी जो है क्रॉस में इन सबको हम अच्छे से टाइट कर लेंगे। तरीके से जो है हमने सारे को बोल्ट को अच्छे से कस लिए हैं। और उसके बाद आप देख सकते हैं क्रेंग हमारी जो है इस तरीके से मूवमेंट कर रही है, एकदम फ्री है। तो इसी तरीके से जो है जब भी हम इंजन करें तो क्रेंग की प्ले को हम चेक करके और उसे घुमा कर देख लें कि क्रेंग हमारी फ्री होगी, उतना ही अच्छा इंजन हमारा जो है मूवमेंट करेगा। तो ये इसका इंजन है, ब्लॉक है। तो इसमें जो है हम रेक का जो है गैप वो मेजरमेंट करेंगे, तो आपको बताते हैं।
सारी रिंगें एक एक करके हमने इसमें लगा दी हैं और पिस्टन की सहायता से हम उसे अंदर की तरफ धकेलेंगे। तो इसमें जो है हमने टॉप रिंग और सेकंड रिंग और ऑयल रिंग लगाई है और आप देख सकते हैं इसका जो रिंगों का गैप है वो बिल्कुल सही है। इस तरीके से जो लगाकर हमें ये रिंगों का गैप भी चेक करना होता है। तो रिंगों का गैप हमने चेक कर लिया है और तीनों ही हमारा जो है बिल्कुल सही आ रहा है। तो इसके पिस्टन में इसकी रिंगों का इंस्टॉल तो देख सकते हैं आप। सबसे पहले जो है हमें ऑयल रिंग लगाना होती है, तो वो इस तरीके से हम जो इसमें फिट कर देंगे। और ये इसकी सेकंड कंप्रेसर रिंग है। तो ये टॉप जो लिखा हुआ है इसको हमें ऊपर की ओर रखना होता है। तो हमेशा ध्यान रखें जब भी हम पिस्टन रिंग को अगर फिटिंग करते हैं तो उसमें लिखा होता है उसको ऊपर की साइड रखना होता है। ये हमारा टॉप कंप्रेसर रिंग है तो इसको हम ऊपर की ओर रखेंगे। आप देख सकते हैं इस पर भी टॉप लिखा हुआ है। इसको भी पिस्टन में फिटिंग किसे जो है हमें पिस्टन में इसकी रिंगों को बिठाना होती है। और पिस्टन जो है हमने पुराने लिए हैं गाड़ी के। इसका ऑयल जेड है फ्रेंड। तो इसको जो है पिस्टन में ये कट है जो है बिल्कुल ऑयल के जेट की तरफ रहेगा। देख सकते हैं एक बार फिर मैं बता रहा हूँ आपको, ये जो पिस्टन की जो है कट ये ऑयल जेट की तरफ रहेगा। और इसमें जो डॉट दिया हुआ रहता है पिस्टन में वो आपको क्रैंक साइड रखना होता है। बताते हैं आपको किस तरीके से जो है पिस्टन रिंग कोई भी डीजल गाड़ी हो तो उसका रिंग को किस तरीके से सेट करना होता है। ये जो कट है इसको रखेंगे हम की ओर और इस तरफ हमें जो है ऑयल रिंग का कट नहीं रखना होता है। यहाँ पर जो है ऑयल रिंग का कट हमें पूरी तरीके से घुमा कर लेना होगा इसके अपोजिट साइड। आप देख सकते हैं अपोजिट साइड जो है मैंने इसका रिंग का कट रखा है ऑयल रिंग का। और इसका कंप्रेसर रिंग जो है वो मैं लेके आऊँगा नीचे की ओर इस तरीके से। और इसका जो फर्स्ट टॉप रिंग होता है उसको हम ले जाएंगे ऊपर की ओर कुल इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं हमारी ऑयल रिंग और टॉप रिंग का कट हमें ऊपर की ओर रखना है और हमारे कंप्रेसर रिंग का जो है कट वो हमें नीचे की ओर रखना है ऑयल जेट की तरफ। ध्यान रखिए कोई भी जो है रिंगों का कट गजल पिन की तरफ नहीं होना चाहिए। इसका भी जो है कंप्रेसर रिंग हमने बिल्कुल सेंटर करके लिया हुआ है। ऑयल रिंग का कट ऊपर और टॉप रिंग का कट भी ऊपर। तो करते हैं पिस्टन को फिटिंग। हम देख सकते हैं हमें इसके ऊपर ऑयलिंग करके लेना होती है और ऑयल पुलर की मदद से जो इसका रिंग पुलर होता है उससे कस के लेना होती है हमें। इस तरीके से इसका रिंग पुलर लगाकर हमें इसको कस कर लेना होता है। तो हैमर की तरह सहायता से हम इसको ठोक कर अंदर बिठा लिया है। तो ये इसका कनेक्टिंग पीस है फ्रेंड। आप देख सकते हैं इसमें कट दिया हुआ है और एक कनेक्टिंग के ऊपर भी जो है एक कट दिया हुआ है जो कि ऑयल जेट ऑयल मक्खी से मक्खी मिलाकर हमें लेना होती है। और ये इसके कुछ बोल्ट हैं जो हम लगाना होते हैं कनेक्टिंग के। साइड प्ले हमने देख लिए हैं, साइड प्ले हमारी ओके हैं। इसमें जो है खड़ी प्ले नहीं होना चाहिए, नहीं तो गाड़ी चलने के बाद जो है कट कट की आवाज़ आती है फ्रेंड। ठीक है, ये सारा पिस्टन हमें इसी प्रोसेस से बिठा लेंगे गाड़ी के अंदर। जो ब्लॉक के अंदर है हमने सारे पिस्टन इस तरीके से बिठा लिए हैं और आप देख सकते हैं घुमा के हम दिखा रहे हैं आपको। इसी तरीके से जो है मूवमेंट कर रहे हैं अच्छे से। तो जब भी आप रिंग बिठाकर पिस्टन को लगाएं तो इस तरीके से जो है थोड़ा मूवमेंट करा के आप देख लें। इसके बाद जो है हम इसमें इसकी ऑयल सील फिटिंग करेंगे, मेन ऑयल सील। आप देख सकते हैं Hyundai Gen 1 हमने ली है और इस तरीके से जो है इसकी ऑयल सील को हम कर देते हैं इसमें फिटिंग। और इसके बाद जो है ये इसका हेड है, तो हेड को भी अब करेंगे हम अच्छे से इसके अंदर फिटिंग। देख सकते हैं बिल्कुल क्लीन करके हमने जो है इसका हेड ले लिया है। और अब जो है ये इसका ब्लॉक है
आप देख सकते हैं इसका गैस किट ओरिजिनल G9 हुंडई का है। तो इसको करेंगे हम इसके अंदर फिटिंग। ये हुंडई का मार्का भी आप देख सकते हैं। और इसमें जो है हल्का सा ऑयल लगाकर हमें इसमें ब्लॉक के ऊपर रख लेना है। और इसके बाद जो है हमें इसमें हेड को फिटिंग कर लेना होता है। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से जो है इसका हेड हम फिटिंग कर रहे हैं। हेड के बोल्ट हैं तो इसको भी हमें फिटिंग कर लेना है, अच्छे से कस के लेना होते हैं। सारे बोल्ट हमने इसमें अच्छे से डाल लिए हैं और अब करते हैं इसको टाइट। तो बारी बारी सब इसी तरीके से हमें जो है कस के लेना होता है। क्रॉस के अंदर आप कसेंगे तो कभी भी कोई दिक्कत नहीं होगी। गैस किट किसी प्रकार का लीकेज होने की संभावना नहीं रहती है फ्रेंड। सारे बोल्ट हमने अच्छे से टाइट करके ले लिए हैं। ये हमारा ब्लॉक आप देख सकते हैं और ये इसकी पैकिंग है फ्रेंड। ये दो तरह की जो है लोहे की पैकिंग इसमें आती है। तो ये हमें लगा कर लेना होगी इसमें। और इसकी टाइमिंग प्लेट है फ्रेंड। तो पैकिंग लगाने बाद इसको हम करेंगे गाड़ी के अंदर फिटिंग। ये हमने इसमें लगा दिए हैं ये, और इसके जो कुछ बोल्ट होते हैं MM के, वो भी हमने यहाँ पर लगा दिए हैं। एक यहाँ पर, दूसरा इस जगह। तो कुछ बोल्ट होते हैं जो हमें यहाँ पर लगा के लेना होते हैं। 12 mm के बोल्ट होते हैं, छोटी साइज़ के होते हैं फ्रेंड। और एक जो है ये 17 नंबर गोटी से हमें कसना होगा। ये कि इसमें जो है हमारा ऑयल की जो जेड होती है, मतलब चेन की जो गाइड होती है फ्रेंड, वो इसमें बैठेगी। तो इसलिए ये भी हमें लगा कर लेना होता है। और ये इसके रोकर आर्म में है, आप देख सकते हैं। तो ये रोकर आर्म में है इसके, इसे हमें ऑयलिंग करके हेड के अंदर करना है फिटिंग। तो इस तरीके से जो है हमें सारे रोकर आर्म में इसके लगाना होते हैं। आप देख सकते हो ऑयल में लगा करके ये इसके होल है, यहाँ पर हमें इसको बिठाना होता है। तो इजीली बैठ जाते हैं फ्रेंड। तो सारे रोकर आर्म इसी प्रोसेस से हमने बिठा लिए हैं, आप देख सकते हैं। और सब एक समान होते हैं फ्रेंड, कहीं भी बिठा सकते हैं अपन। और ये इसकी केम शाफ्ट है, इंटेक केम शाफ्ट। तो इसको भी हमें गाड़ी के अंदर लगाना होती है, इंजन के अंदर। और ये दूसरी इसकी जो है एग्जॉस्ट केम शाफ्ट है, तो उसको भी हम लगा लेंगे। देख सकते हैं दोनों ही केम शाफ्ट हमने इस पर रख दिए हैं और करते हैं इसके पीस को हम इसमें फिटिंग। तो ये इसका इंटेक केम का पीस होता है फ्रेंड। तो ये आई जो लिखा होता है, आई यानी इंटेक। तो इसको एरो का जो मार्क है वो देख के लेना होता है हमें। एरो का मार्क जो है टाइमिंग पोजीशन की ओर जाएगा। और इसके जो 10 नंबर बोल्ट है वो हमें लगाना होते हैं। और इस बोल्टों में भी दो तरह के बोल्ट आते हैं। जो प्लेन वाले होते हैं वो आगे की ओर लगेंगे फर्स्ट वाली कैप में, और जो मोटा वाला जो बोल्ट होते हैं वो बाकी की सारी कैपों में लगेगा। तो इस तरीके से हमने जो है इसकी केमों को कंप्लीट कर लिया है। और इसको घुमा कर देख लें, ताकि कोई रोकर आर्म अगर मिस्टेक हो या कुछ भी हो तो हमें भी पता लग जाएगा। और केम भी हमारी फ्री है या टाइट है वो भी हमें पता लग जाएगा। तो जब भी आप इंजन करें इस तरीके से जो है केम को लगाकर घुमा कर देख लें। कभी कभी क्या होता है कि केम शाफ्ट जो होती है वो पकड़ भी कर लेती है पीस में, तो हमें देख कर लेना होता है फ्रेंड। और ये इसके जो है चेन टाइमिंग है, तो आप देख सकते हैं 2 मार्का वहाँ पर और एक सिंगल मार्का यहाँ पर आएगा नीचे। और ये वाली सेकंड इसमें जो है इसमें 2 मार्के आते हैं केवल। जो येलो डॉट आपको दिख रहा है पीतल का, तो आप देख सकते हैं हमारी जो है टाइमिंग इस तरीके से मिलाना होती है। TDC जो लिखा होता है टॉप डेक सेंटर, वहाँ पर एक जो हमें केम का कट रखना होता है क्रेंक का।
तो क्रैंक का कट यहाँ से आप देख सकते हैं डॉट, यहाँ से लेकर मिलाना होता है और सीधा चलते हैं हम ऊपर की ओर पंप पर। तो पंप में जो होता है वहाँ पे टाइमिंग प्लेट में आपको दिख रहा होगा एक एरो, और दूसरा जो है हमारा पंप का डॉट दिख रहा होगा आपको पुल्ली में, और तीसरा डॉट यहाँ से जो है उसी की सेकंड पुल्ली में वहाँ पर मिला हुआ होता है। और इसका जो केम का है ऊपर भी आप देख सकते हैं डॉट बने हुए आते हैं। तो इस तरीके से जो इसके टाइमिंग मैच करना होती है फ्रेंड। तो जहाँ पर ये हमें येलो मार्किंग दिख रही है वहाँ से डॉट के डॉट हमें मिला करके लेना होता है। इजी है इसका टाइमिंग। और टाइमिंग मिलाने के बाद जो है इसकी पिस्टन की जो पिनें होती है, टाइमिंग एडजस्टर जो पिस्टन लगा होता है उसकी दोनों पिनों को ही हमें बाहर निकालना है। आप देख सकते हैं हमारी जो है चेन वो अच्छे से टाइट हो चुकी है जैसे हमने एडजस्टर की पिन निकाली। ये मैं आपको दिखा भी रहा हूँ फ्रेंड हाथ लगाकर। तो इस तरीके से चेक कर लें। और टाइमिंग हमारा पूरा कंप्लीट इस वक्त हो चुका है और इसको हम घुमाएंगे कुछ राउंड। तो जब भी इंजन करें आप टाइमिंग मिलाने के बाद उसको कुछ राउंड घुमा लें। तो इससे होगा ये कि आपको कुछ अगर लगता है, अगर जो थोड़ा बहुत भी अगर कुछ डाउट हो तो वो क्लियर हो जाएगा, कहीं पे भी कुछ वाल वगैरह नहीं अड़ेंगे। और इसके बाद जो है आप चेन के टाइमिंग के जो मार्के होंगे वो रिपीट में नहीं आएंगे, वो बहुत ज़्यादा घुमाने के बाद ही सेम मैच होंगे। तो उसको आप ना देखें, बस हमारा टाइमिंग ओके है। और इसके बाद जो है हमें इसका ऑयल पम्प लगा देंगे, इसमें जाली ऊपर की जो है इसका जो कवर होता है वो कर देंगे हम इसमें फिटिंग। तो ऑयल पम्प लगाने के बाद ये इसके दो बोल्ट जिसमें वाइशर लगे होते हैं रबर के, तो ये हमें लगाने होते हैं ऑयल पम्प की नाली के यहाँ पर, जहाँ पे से ऑयल पम्प हमारा जो है ऑयल को ऊपर फेंकता है। तो इस जगह जो है रबड़ वाले वाइशर के जो दो बोल्ट आएंगे वो लगेंगे। बाकी के भी जो है इसी तरीके से 12 mm को बोल्ट आते हैं 12 नंबर, वो हम इसमें लगा कर लेंगे। और ये इसके 14 नंबर के हैं 14 mm के बोल्ट। तो ये यहाँ पर लगेंगे ऊपर की ओर, क्योंकि यहाँ से जो है हमारा इंजन माउंटिंग जो होता है फाउंडेशन वो यहाँ पर कसा जाता है, इसी के अंदर अटैच रहता है फ्रेंड। तो इसलिए यहाँ पर जो है हेवी बोल्ट दिए हुए हैं, तो इसको आप लगाएं वहाँ पर। और ये 10 mm का बोल्ट है जो कि लंबा होता है, ये ज़रूरी इस जगह लगाना होता है फ्रेंड। ये सारे बोल्ट हम अच्छे से लगा कर इनको करते हैं कंप्लीट और उसके बाद आपको दिखाते हैं आगे। तो ये इसका आप देख सकते हैं टेपिट कवर जो कि बहुत अच्छा हमने क्लीन कर लिया है। तो इसको भी हम लगाएंगे इसके ऊपर अब, ताकि कोई डस्ट पार्टिकल अंदर ना गिरे। और ये इसके 10 mm के बोल्ट होते हैं, तो इनको हम लगा कर ले लेते हैं। करते हैं इस गाड़ी के अंदर इसके इंजेक्टर को फिटिंग। तो चारों इंजेक्टर इस तरीके से जो है हमने फिटिंग कर लिए हैं। और इसके बाद जो है ये इसका क्लच प्लेट है, आप देख सकते हैं फ्रेंड। तो ये G9 है इसका ओरिजिनल, और इस पर लिखा हुआ भी रहता है फ्लाई व्हील साइड कौन सा रखना है। तो आप देख सकते हैं ये लिखा हुआ है यहाँ पर फ्लाई व्हील साइड, तो इसको रखेंगे हम फ्लाई व्हील साइड और करते हैं इसको भी फिटिंग। और इसी के बाद जो है ये इसका ऑयल पम्प की जाली है, तो इसको लगाना होता है फ्रेंड। यहाँ पर भी आपको रिंग वगैरह मैच करके लेना होती है कि रिंग लगी हुई है या नहीं। तो जब भी लगाएं इसका रिंग देख लें। तो इस तरीके से जो है इसको यहाँ पर फिटिंग करेंगे। और एक बोल्ट जो है इसका यहाँ पर लगेगा 12 mm का छोटा सा बोल्ट होता है फ्रेंड। देख सकते हैं हमने इसकी ऑयल जेल लगा ली है और इसके बाद करते हैं इसके ऑयल सम को हम कंप्लीट फिटिंग। तो इस तरीके से जो है इसका ऑयल चैम्बर हमने लगा लिया है, बिल्कुल फिटिंग कर लिया है। तो बारी है इसमें अब इसके गियर को अटैच करने की। तो करते हैं इसके गियर को फिटिंग। तो गियर है फ्रेंड आप देख सकते हैं, और इसका जो है इस तरीके से हमने फिटिंग कर लिया है गियर को भी। देखते हैं कंप्लीट हमारा गियर फिटिंग हो चुका है इस गाड़ी के अंदर। जो हमारा इंजन है उसमें हमने गियर को फिटिंग कर लिया है और करते हैं इसकी बारी की सारी फिटिंग। तो कंप्लीट ही फिटिंग हमने इसमें कर ली है, आप देख सकते हैं पूरा रेडी हो चुका हमारा इंजन इस वक्त। साइड की जो भी पुल्ली वगैरह वो भी हमने सब लगा ली है, एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड वगैरह सब हमने कंप्लीट कर लिया है फ्रेंड। गाड़ी है हमारी और इसमें हम चढ़ा रहे हैं अब इंजन। तो बताते हैं आपको चढ़ाकर गाड़ी में इंजन। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से जो है हमने गाड़ी में इंजन फिटिंग कर लिया है। तो इस वक्त हमारा इंजन इसमें गाड़ी में फिटिंग हो चुका है। और ये इसके कुछ वायरिंग है, तो करते हैं इसको फिटिंग।
और गाड़ी स्टार्ट करने के बाद फिर आपको दिखाते हैं इसका साउंड किस तरीके का बैठा है फ्रेंड। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।